मेटल्स को जब एसिड के साथ रिएक्ट कराते हैं तो हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस होती है। जब हाइड्रोजन गैस को आग के पास लाते हैं तो उसमें पॉप साउंड आता है। क्या आता है? पॉप साउंड। ये एक्सपेरिमेंट हम करने वाले हैं आज अपनी लैब में। सबसे पहले क्या करना है? हाइड्रोक्लोरिक एसिड। क्या है? हाइड्रोक्लोरिक एसिड। हाइड्रोक्लोरिक एसिड को टेस्ट ट्यूब में लेंगे। देखो धुआं निकल रहा है। क्या कर रहे हैं हम? जिंक मेटल। क्या आता है? जिंक। इसको दबा के रख रहा हूं मैं ताकि हाइड्रोजन की गैस उसमें बन रही है वो निकले ना। रिएक्शन हो रही है, निकल रही है। Yes, sir. Yes, sir. यदि पॉप साउंड आएगा तो आपके पास लाने पे पॉप साउंड आएगा तो यहाँ पे आपको क्या पता चल जाएगा? हाइड्रोजन गैस प्रेजेंट है। Yes, sir. यहाँ पे हमने एसिड का